वाह, इतना सारे व्हीकल्स वहाँ पे ये क्या है? एम्बुलेंस। ओ ये क्या है? ये तो एक सुपर बाइक, रेड कलर। ओहो ब्यूटीफुल। ये क्या है? ओ ये तो एक लोडर। ओ ये है वेंटेन का लोडर। ओहो पावरफुल ट्रक। ये क्या है? ओहो ये तो एक सोमो, सीएनजी। ये क्या है? ये तो फ्लाइट। ओ इंडियन ऑयल टैंकर। ओ सुपर कार। ये क्या है? ये तो अमूल मिल्क टैंकर मिल गया। ओहो हम एक एक करके ओहो ओहो हैंड ड्राइविंग करेंगे तो देखिए क्या लगता है, कैसे लगेगा। चलिए देखिए, पहले हम एम्बुलेंस करके। दूसरी नंबर में ये हमारी सुपर बाइक। उसके बाद हमारी ये ट्रक। उसके बाद हमारी सोमो। इंडियन ऑयल टैंकर। तो ये क्या है? ये सुपर कार। ये क्या है? सीएनजी। और लास्ट में हमारे ये क्या है? ये तो फ्लाइट।